हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। चलिए हम आज से करंट अफेयर्स स्टार्ट करते हैं। तो हमारे आज के करंट अफेयर्स का क्वेश्चन हमारे प्रीवियस क्विज से, निम्न में से किस दिन को भारतीय नौसेना पनडुब्बी दिवस मनाया गया है? हमारे ऑप्शन से ए 6 दिसंबर, बी 7 दिसंबर, सी 8 दिसंबर, डी 9 दिसंबर। और इसका सही जवाब था 8 दिसंबर। 8 दिसंबर को भारतीय नौसेना द्वारा प्रतिवर्ष पनडुब्बी दिवस के रूप में मनाया जाता है और वर्तमान में भारतीय नौसेना के प्रमुख एडमिरल सुनील लांबा हैं। हमारा आज के करंट अफेयर्स का पहला क्वेश्चन, 19वीं अखिल भारतीय पुलिस शूटिंग प्रतिस्पर्धा 2018 का आयोजन कहाँ किया गया? हमारे ऑप्शन से ए वाराणसी, बी मानेसर, सी नई दिल्ली, डी सूरत। और इसका सही जवाब है मानेसर। हरियाणा के मानेसर में यह प्रतियोगिता 6 से 11 दिसंबर तक होगी। प्रतियोगिता राइफल व पिस्टल के विभिन्न वर्गों में होगी। हमारा अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस दिन को सार्क चार्टर दिवस मनाया गया? हमारे ऑप्शन से ए 7 दिसंबर, बी 8 दिसंबर, सी 9 दिसंबर, डी 10 दिसंबर। इसका सही जवाब है 8 दिसंबर। सार्क चार्टर दिवस 8 दिसंबर को जामिया इस्लामिया विश्वविद्यालय में मनाया गया और यूजीसी मानव संसाधन विकास केंद्र, यूनेस्को मदनजीत सिंह कश्मीर अध्ययन संस्थान, कश्मीर विश्वविद्यालय और साउथ एशिया फाउंडेशन के सहयोग से यह आयोजित किया गया और इसमें पूर्व केंद्रीय पंचायती राज्य मंत्री मणिशंकर अय्यर और सैयदा सैयदन हमीद अतिथि के रूप में थे और इसकी अध्यक्षता पूर्व विदेश सचिव और जामिया के प्रोफेसर वीणा सीकरी ने की। हमारा अगला क्वेश्चन, वाणिज्य और उद्योग मंत्री सुरेश प्रभु ने कन्नूर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है। यह किस राज्य में स्थित है? हमारे ऑप्शन से ए तमिलनाडु, बी कर्नाटक, सी केरल, डी महाराष्ट्र। और इसका सही जवाब है केरल। केरल देश का अकेला ऐसा राज्य बन गया है जहां 4 अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं। कन्नूर हवाई अड्डा जो है वो 2000 एकड़ में फैला हुआ है और 1800 करोड़ रुपए की लागत में यह बनकर तैयार हुआ है। एक बार में यह 2000 यात्रियों को हैंडल कर सकता है। हमारा अगला क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने निम्न में से कहां पर भारत का पहला अंडर वाटर म्यूजियम स्थापित किया है? हमारे ऑप्शन से ए नई दिल्ली, बी गोवा, सी मुंबई, डी पौंडुचेरी। और इसका सही जवाब है पौंडुचेरी। इस म्यूजियम के लिए नौसेना के एक जहाज़ को म्यूजियम का शक्ल दिया जाएगा। इसके लिए नौसेना अपना एक जहाज़ डुबाएगी और कुछ महीनों के अंदर इसके लिए समुद्र में खुदाई भी होने वाली है और नौसेना ने अपने जहाज INS क्विडालोर को म्यूजियम के लिए देने के लिए कहा है। देश का पहला अंडर वाटर म्यूजियम बनाने के लिए सरकार ने NGO और चेन्नई बेस्ड 2 सरकारी लेबोरेटरीज, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशियन टेक्नोलॉजी पौंडीकेन और नेशनल सेंटर फॉर कोस्टल रिसर्च से हाथ मिलाया है। हमारा अगला क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन में भारत के अनुरोध पर किस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज दिवस मनाने की घोषणा की है? हमारे ऑप्शन हैं ए 2020, बी 2022, सी 2023, डी 2025। और इसका सही जवाब है 2023। UN खाद्य एवं कृषि संगठन के 26वें सत्र में हुई बैठक में यह फैसला लिया गया। इसके तहत 2023 को मोटा अनाज वर्ष घोषित किया जाएगा। मोटे अनाज वाली फसलों की खेती से जलवायु परिवर्तन के प्रभावों को कम करने में मदद मिलेगी। संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन FAO की बैठक में शामिल भारतीय प्रतिनिधि कृषि आयुक्त डॉक्टर सुरेश मल्होत्रा ने बताया कि भारतीय प्रस्ताव का चीन, रूस, माली, अफ्रीकी यूनियन, नाइजीरिया, सेनेगल, इथोपिया व जिम्बाब्वे समेत कई देशों ने समर्थन किया है। हमारा अगला क्वेश्चन, किस देश ने चंद्रमा के दूसरे हिस्से का अध्ययन करने के लिए चांग-ए 4 चंद्र प्रोब मिशन लॉन्च किया है? हमारे ऑप्शन से ए चीन, बी जर्मनी, सी जापान, डी भारत। और इसका सही जवाब है चीन। चीन ने चंद्रमा के दूसरे हिस्से का अध्ययन करने के लिए 8 दिसंबर 2018 को चांग-ए 4 नामक चंद्र प्रोब मिशन प्रक्षेपित किया। चंद्रमा के दूसरे हिस्से पर उतरने वाला यह विश्व का प्रथम रोवर होगा। इसके माध्यम से चीन अंतरिक्ष सुपर पावर बनने का लक्ष्य रखता है। इसे लॉन्ग मार्च 3B रॉकेट से प्रक्षेपित किया गया। चीन अंतरिक्ष एजेंसी के मुताबिक वर्ष 2018 में यह विश्व का सार्थक डीप स्पेस एक्सप्लोरेशन शोध परियोजना है।
हमारा अगला क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट के तहत 4 चिकित्सा उपकरणों को औषधि का दर्जा दिया है, कौन सा इसमें शामिल है? हमारे ऑप्शंस है ए ग्लूकोमीटर, बी डिजिटल थर्मामीटर, सी ब्लड प्रेशर मॉनिटर, डी नेबुलाइजर, ई उपयुक्त सभी। इसका सही जवाब है उपयुक्त सभी। केंद्र सरकार ने आमतौर पर इस्तेमाल किए जाने वाले चिकित्सा उपकरणों ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट के तहत औषधि का दर्जा दिया है और ये जो उपकरण है ग्लूकोमीटर, डिजिटल थर्मामीटर, ब्लड प्रेशर मॉनिटर, नेबुलाइज़र, इन सभी को औषधि का दर्जा दिया गया है। और भारत का औषधि महानियंत्रक ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया DCGI जनवरी 2020 से इन उपकरणों का आयात एवं विनिर्माण नियंत्रित कर पाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन, मणिपुर में विश्व का सबसे ऊंचा रेल पुल का निर्माण कार्य शुरू किया है, जिसके संबंध में कौन सा कथन सही है? हमारे ऑप्शन है ए इस पुल की ऊंचाई 141 मीटर होगी, बी पुल की लंबाई 703 मीटर होगी, सी इसका निर्माण इजाई नदी की घाटी पर किया जा रहा है, डी वर्तमान में सबसे ऊंचा रेल पुल माला रिजे का 139 मीटर है, डी उपयुक्त सभी सही है। सभी सही है। हाल ही में नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे NFR द्वारा जारी की गई घोषणा के अनुसार मणिपुर में यह विश्व का सबसे ऊंचा पुल बनाया जा रहा है। इसमें यह जो पुल है ये 141 मीटर ऊंचा और जो यूरोप के मॉन्टेनेग्रो में बने 139 मीटर ऊंचे पुल से भी ऊंचा है। और यह रेलवे पुल मणिपुर में 111 किलोमीटर लंबे जीरीबाम तुपुल इम्फाल के बीच बिछाई जा रही है और इस परियोजना के पूर्ण होने से बिहार से किशनगंज के रास्ते NJP के समीप से 5 राज्यों मणिपुर, मिजोरम, मेघालय, सिक्किम व नागालैंड तक आवागमन में आसानी हो जाएगी। हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में चर्चा में रहे क्रॉसबो 18 निम्न में से किससे संबंधित है? हमारे ऑप्शन है ए भारतीय वायुसेना का शस्त्र फायरिंग अभ्यास, बी केंद्र सरकार की जल संरक्षण परियोजना, सी द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है भारतीय वायुसेना का सशस्त्र फायरिंग अभ्यास। भारतीय वायुसेना द्वारा आंध्र प्रदेश के सूर्यलंका स्थित एयरफोर्स स्टेशन पर क्रॉसबो 18 नाम से संयुक्त निर्देशित शस्त्र फायरिंग अभ्यास का आयोजित किया गया है और इसका आयोजन 5 से 8 दिसंबर 2018 के बीच हुआ। भारतीय वायुसेना का यह ऐसा पहला आयोजन था जिसमें 4 विभिन्न प्रकार की मिसाइलें आकाश स्पाइडर, OSA AKM तथा IGL-A की फायरिंग परीक्षण किया गया। अगला क्वेश्चन, हाल ही संपन्न मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2018 के संबंध में कौन सा कथन सही है? हमारे ऑप्शन है ए 2018 की मिस वर्ल्ड विजेता मैक्सिको की वेनेसा पॉन्स लियोन रही, बी उप विजेता थाईलैंड की निकोलिन रिचापा रही, सी इसमें भारत का प्रतिनिधित्व अनुकृत वास द्वारा किया गया, डी उपयुक्त सभी सही है। इसका सही जवाब है उपयुक्त सभी सही है। ये जो मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2018 या 8 दिसंबर को चीन के सान्या शहर में आयोजित किया गया। तो हमारा आज का करंट अफेयर्स यहीं तक। हमारा आज का क्विज़ है, निम्न में से किस दिन को विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस के रूप में मनाया गया? हमारे ऑप्शन हैं ए 6 नवंबर, बी 7 दिसंबर, सी 8 दिसंबर, डी 9 दिसंबर। तो आप अपना सही जवाब हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और हमारा वीडियो कैसा लगा ये भी ज़रूर बताइएगा और इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। थैंक यू, हैव अ गुड डे।